दुनिया में बहुत कम लोग होंगे जिनको छोले नहीं पसंद है। कोई इसको भटूरे और कोई इसको रोटी या राइस के संग एंजॉय करता है। मेरे घर में जब पहले बॉइल्ड छोले बच जाते थे तब मैं ये सैलेड बनाती थी। अब मैं छोले ज़्यादा भिगोती हूँ जिससे नेक्स्ट डे ये सैलेड बना सकूँ। ये हाई इन प्रोटीन और वेट लॉस करने में भी हेल्प करता है। इसको बनाने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना, पहले एक ड्रेसिंग तैयार करेंगे कर्ड, लेमन, सॉल्ट, पेपर, ऑरिगेनो और ऑलिव ऑयल के साथ। फिर बॉइल्ड छोले में अपनी चॉइस ऑफ वेजिटेबल्स ड्रेसिंग डाल के मिक्स कर देंगे। रेसिपी को सेव, शेयर और ट्राई करना मत भूलिएगा और ये हाई प्रोटीन छोला सैलेड ज़रूर बनाइएगा।